नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका अपना अंकित और आप देख रहे हैं टेक्निकल सर्च यूट्यूब चैनल। अगर आप लोगों के पास है डीजे साउंड सिस्टम तो आपको जरूरत कभी ना कभी पड़ती होगी वायरलेस माइक्रोफोन की। ये काफी एडिशनल माइक्रोफोन है, काफी रीजनेबल रेट में है। कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो में देंगे। ये अंदर से कैसे निकलते हैं, कैसे नहीं निकलते हैं, मतलब कि भैया इसकी अनबॉक्सिंग भी करेंगे और साथ में भी बताएंगे कितने प्राइस के हैं और इसमें क्या क्या एडिशनल फीचर्स है। इस पूरी वीडियो को देखते रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका अपना अंकित और आप देख रहे हैं टेक्निकल सर्च यूट्यूब चैनल। चलिए भैया करते हैं पहले इन दोनों माइक की अनबॉक्सिंग। तो दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, पहला हमारे पास है राइडर कंपनी का वायरलेस माइक्रोफोन। सेकंड हमारे पास है न्यूट्रॉन कंपनी का VHF वायरलेस माइक्रोफोन। चलिए इनकी पहले आप अनबॉक्सिंग करेंगे और जानेंगे अंदर से कैसा निकलता है, कैसा नहीं निकलता है और कैसी इसकी क्या क्वालिटी है, कंप्लीट जानकारी देंगे। सबसे पहले आप देख लीजिए राइडर कंपनी के वायरलेस माइक्रोफोन का ये फ्रंट लुक आप देख पा रहे हैं। इसकी फ्रंट नहीं है, बैक लुक है। ठीक है दोस्तों, अब अपन फ्रंट की बात करते हैं तो दोनों साइड एक ही है, फ्रंट मान लीजिए बैक मान लीजिए। इस तरीके इसका मॉडल नंबर है RX68A, आप एक मॉडल नंबर देख सकते हैं। अब बात करते हैं साइड की। यहाँ देख लीजिए, यहाँ पे लिखा है ओपन ईयर और यहाँ लिखा है VHF वायरलेस माइक्रोफोन सिस्टम, मतलब कि आप इसको डीजे में कनेक्ट करके एक वायरलेस माइक्रोफोन तरीके का उपयोग कर सकते हैं। यहाँ देखिए साइड में ये मॉडल नंबर है RX68, आप देख सकते हैं वायरलेस माइक्रोफोन और ज़्यादा कुछ भी नहीं है। सिंपल यहाँ लिखा है ओपन ईयर, ओपन फ्रॉम हेयर। तो सिंपल इसको आप ओपन करेंगे। यहाँ से ओपन करने के बाद ऐसा खुलेगा, देखिए। तो यहाँ आप देख पाएंगे दोस्तों कि आपको यहाँ पे एक मिनट ये चार्जर देखने को मिलता है, जिसके माध्यम से अपन इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई कर पाते हैं। और सेकंड आप देखेंगे तो आपको यहाँ पे एक केबल देखने को मिलती है। इसको दोस्तों इसमें लगा के आपको जो भी एम्पलीफायर है डीजे का जो सब कनेक्ट करे हुए हैं उसमें पिन लग जाती है मिक्सर में, और सेकंड यहाँ पे लगती है। चलिए ये पन्नी में निकलता है और बात करेंगे सेकंड चीज़ की क्या इसके अंदर। तो आप देखिए, तो ओपन करते हैं पूरा, तो ध्यान दीजिए यहाँ पे आपको एक दोस्तों ये बॉक्स देखने को मिलता है जिसमें कि एंटीना लगा हुआ है और यहाँ पे आप देखेंगे लिखा है वायरलेस माइक्रोफोन, यहाँ पे राइडर, इसका मॉडल नंबर RX69। और यहाँ आप देखेंगे पावर की बटन है, एक हरी बटन है, एक ऑडियो जो है और ये वॉल्यूम की है। तो आपको बताना चाहूँगा क्या मतलब है। चलिए पहले आपको और बता देते हैं इसके बारे में। यहाँ आपको एक गाइड बुक देखने को मिलती है जिसके बारे में अगर इसको पढ़ते हैं तो उसको आप कैसे ऑपरेट कर सकते हैं, क्या इसमें फीचर्स हैं, कंप्लीट कुछ जानकारी दी हुई है। लेकिन फिलहाल दोस्तों मैं जिस बात करने वाले हैं इस वायरलेस माइक्रोफोन की बात करने वाले हैं कि इसके अंदर क्या निकलता क्या नहीं निकलता, कैसी क्वालिटी है। तो आपको बताना चाहेंगे, ध्यान दीजिए। ये माइक है इसका, जो कि पूरा तरीके से वायरलेस माइक्रोफोन है, आप देख पा रहे हैं। वो काफ़ी अच्छा है, मतलब कि मजबूत है। और यहाँ पे आप चाहेंगे दो सेल लगते हैं, दिखाना चाहूँगा आपके लिए। देखिए मतलब सेल नहीं, जो बैटरी आती है सूर ऊर्जा वाली बैटरी आती है, 10 से 15 रुपये की बैटरी आती है, 9 वाट की आपने देखी होगी नीली वाली, वो यहाँ पे लगाना होती है, उसको कसना होता है। ठीक है, और यहाँ आप देखेंगे तो इसको ऑन ऑफ करने के बटन दिए हुए हैं। और सेकंड इसकी अगर बात करते हैं तो ध्यान दीजिए, आपको बताना चाहेंगे, एक मिनट देखिए। ये तो ये आपको देखने को मिलता है चार्जर, आप जो कि स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे ये चार्जर है। चार्जर को आपको यहाँ पे लगाना होता है और ये लग जाएगा। और सेकंड जो पिन आपको देखने को मिलती है, ये वाली पिन आपको यहाँ पे लगाना होती है। ठीक है, ये लग गया। इतना लगाने के बाद दोस्तों आपको जो मिक्सर होता है, जो कि अगर डीजे साउंड से आप ऑपरेट करते हैं, मिक्सर है, एम्पलीफायर है, ये फिर आपको वहाँ पे लगाना होती है। और जो एंटीना आप देख पा रहे हैं ये काफ़ी, मतलब इससे क्या होता है कि इसकी वायरलेस नेटवर्क की रेंज बढ़ाने के लिए काफ़ी हेल्पफुल होता है। जिन भी डिवाइस में एंटीना होता है उसके समझ लो कि आपकी जो वायरलेस की, जो अगर आपकी 10 फीट की रेंज है तो 50 की हो जाएगी, 25 की तो 100 की हो जाएगी, मतलब काफ़ी अच्छा रेंज बढ़ाने के काम में आता है। तो ये दोस्तों इस तरीके से एक वायरलेस माइक्रोफोन है। और अपन बात करते हैं अल्टोस कंपनी की वायरलेस माइक्रोफोन की, तो उसके अंदर कैसा क्या निकलता है, कैसा क्या नहीं निकलता है। तो आप देख सकते हैं अल्टोस कंपनी का, आप देख सकते हैं एल्टोन का देख सकते हैं, इस पर लिखा है एल्टोन VHF वायरलेस माइक्रोफोन देख सकते हैं। और इसका जो मॉडल नंबर है LX68 है, जो कि वायरलेस माइक्रोफोन देख सकते हैं, लिखा है द वायरलेस माइक्रोफोन सिस्टम, मतलब कि एक तरीके का ये सिस्टम है वायरलेस तरीके का, आप देख पा रहे हैं। इसका यहाँ पे लिखा है ओपन ईयर, सेम के सेम प्रोसेस है। अगर बैक साइड की बात करते हैं तो देख सकते हैं यहाँ पूरा लिखा हुआ है। अगर आप पढ़ना चाहें तो स्क्रीन पे लिखा रहा होगा, आप देख सकते हैं, इसके बारे में पूरा पढ़ लीजिएगा। लेकिन यहाँ पूरा बेसिकली आपको बताने वाले हैं कि अंदर से कैसा निकलता है, कैसा नहीं निकलता है, क्या इसमें एडिशनल फीचर। चलिए इसको खोलते हैं, अपन दोनों कंपेरिजन करते हैं। अपन ये ओपन करते हैं, ध्यान दीजिए इसकी पैकिंग थोड़ी अच्छी है, आप देख पा रहे होंगे। इसके मुकाबले इसकी पैकिंग काफ़ी अच्छी है और यहाँ आपको मेन्यू कार्ड देखने को मिलती है। और सेम चीज़ वो आपको यहाँ पे देखने को मिलती है कि आपके लिए ये केबल देखने को मिलती है ऑडियो इनपुट आउटपुट करने के लिए, आप देख पा रहे हैं, जो कि इसमें निकली थी, है ना, सेम प्रोसेस है। और इसकी पैकिंग काफ़ी एडिशनल दी हुई है, मतलब मजबूत दी हुई है। ठीक दोस्तों, ये देखिए, तो खोलते हैं अपन, ये खुलेगा यहाँ से, ये देखिए सेम वही बटन यहाँ पे दिए हुए, अल्टिस लिखा हुआ है, VHF वायरलेस माइक्रोफोन लिखा हुआ है, मॉडल नंबर LX68 लिखा हुआ है। यहाँ पे पावर
है ना, येलो बटन दिया, येलो लाइट दी है, रेड लाइट दी है, वॉल्यूम के लिए दिया है। और सेम टू सेम आपका एंटीना देखने को मिलता है, दोनों में सेम सिस्टम, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ भी वही ऑप्शन दिए हैं कि इसमें आप पावर लगा सकते हैं और यहाँ पे ऑडियो केबल लगा सकते हैं जिससे आपकी वॉइस ट्रांसफर हो सके। और बात करेंगे साथ में आपको इसके भी चार्जर देखने को मिलता है, वही चार्जर है जिससे आप इसको ओपन कर सकते हैं, मतलब चालू कर सकते हैं। और सेकंड आप माइक्रोफोन की बात करते हैं तो माइक्रोफोन भी दोस्तों सेम ही आपको देखने को मिलता है, ज़्यादा कुछ अंतर नहीं है इन दोनों में है ना, बस पैकिंग में अंतर है। देखिए इसमें दोस्तों सेम दोनों का अगर माइक देखिए, आप देखिए दोस्तों सेम के सेम ऑप्शन दिए हैं, सेम ही माइक्रोफोन है। लेकिन ये दोस्तों जो उसका राइडर का माइक है थोड़ा भारी है, मतलब काफ़ी वजन है इसमें, और इसमें उसका आधा भी वजन नहीं है दोस्तों। अब बात करते हैं इन दोनों की, तो आप देखिए आपको बताना चाहूँगा ये भी दोस्तों राइडर कंपनी का एक बॉक्स जो है भारी है और थोड़ा ये हल्का है। तो आपको बताना चाहेंगे हल्के भारी से मतलब नहीं है, लेकिन आपको जो भी अच्छा लगे ले सकते हैं। ये सब बेसिकली इस काम में आता है। जैसे मान लीजिए कि आपकी कोई डीजे की दुकान है, आप डीजे में साउंड लगाते हैं और वहाँ आप अगर माइक का उपयोग करते हैं तो वो वायर वाले माइक होते हैं जिसमें काफ़ी दिक्कत आती है। और साथ आपको दिखाना चाहेंगे इसमें एक और चीज़ अगर होगी तो आपको बताएंगे, इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है। मार्केट में एक डिब्बी भी आती है, आपको बताना चाहेंगे हम। देखिए इसमें अगर लगी होगी कहीं दिखाते हैं आपको, ये डिब्बी, ये एक डिब्बी भी इससे कनेक्ट हो जाती है। जैसे मान लीजिए आपने देखा होगा न्यूज एंकर लोग जो उपयोग करते हैं माइक का, तो वो डिब्बी उनके यहाँ पे पॉकेट में लगी होती है और ये माइक उनके है ना कॉलर में लगा हुआ होता है। और ये उसको क्या होता है, ये एक रिकॉर्ड करता है और ये रिसीवर कहलाता है, ये वॉइस को रिसीव करता है, जिसके मतलब रिसीव करने के बाद आपके मिक्सर में भेजता है, वो पूरी वॉइस को रिकॉर्ड करता है और आप इसको माइक के तरीके इस्तेमाल कर सकते हैं। और जैसे चाहे उसको इस्तेमाल कर सकते हैं, सिंगिंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, अनाउंसमेंट के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर डीजे सिस्टम है उसके लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और अगर इसको किराए पर भी चला सकते हैं दोस्तों। तो काफ़ी आपको मैं बता दी इसके बारे में। और मेरे पास कोई साउंड तो है नहीं है तो मैं इनको आपको चला के दिखाऊं, और आपने माइक चलाई होंगे तो आप समझ सकते हैं कि आपको कौन सा लेना कौन सा नहीं लेना। दोनों की प्राइस ज़्यादा नहीं है, पूरी वीडियो को देखते रहिए, मैं आपको कंप्लीट जानकारी दूंगा कितने के आपके लिए मिलेंगे और कहाँ से मिलेंगे। तो दोस्तों अभी आपने देखा राइडर और ऑल्टोस कंपनी के वायरलेस माइक्रोफोन का अनबॉक्सिंग। अब बात करते हैं इसका प्राइस क्या है, आप कहां से इसको ले सकते हैं। दोस्तों आप ऑनलाइन कहीं पर भी इसका रेट कंफर्म कर सकते हैं, चाहे तो मार्केट में भी कंफर्म कर सकते हैं, लेकिन हमारे माध्यम से इसको परचेस करते हैं तो आपको हम 30% उस रेट के मुकाबले कम में देंगे और आपके दिए हुए एड्रेस पे इसको हम कोरियर कर देंगे। और इसके बारे में कोई ज्यादा जानकारी चाहते हैं तो हमारी दुकान का नाम है सतगुरु इंटरप्राइजेस, निकासा रोड विदिशा। आपको एड्रेस, मोबाइल नंबर और दुकान का नाम इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप कॉल करके इनके बारे में और भी अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो और कुछ सीखने को मिला हो, कुछ जानने को मिला हो दोस्तों, इस वीडियो में बेसिकली मैंने आपको बताया कि इसके अंदर कैसा निकलता है कैसा नहीं निकलता है, ऑपरेटिंग करना नहीं बताया क्योंकि मेरे पास कोई भी साउंड सिस्टम या कोई भी एम्पलीफायर नहीं है, इसलिए मैं आपको चला के नहीं दिखा पाया हूँ। लेकिन काफी अच्छे माइक हो, काफी इनकी सेलिंग भी हमारे माध्यम से हुई है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, जिससे आपको आने वाले टाइम में, नहीं सब्सक्राइब करेंगे फिर आपको आने वाले टाइम में कई सारी वीडियो देखने को मिलती रहेंगी। चलिए दोस्तों मिलेंगे फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।